Guys, I'm शाहबाज बानवा बैक विथ अनदर वीडियो। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको टिंग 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 एसी के बारे में बात करूंगा जो हमने बस अभी लेटेस्ट ही अपने स्पोकन इंग्लिश क्लासेस के अंदर इंस्टॉल करवाया है। तो ये एसी के स्पेसिफिकेशन क्या है, इसके फीचर्स क्या है, इन्वर्टर है, नॉन इन्वर्टर है, क्या है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। इसका प्राइस क्या है, इसका परफॉर्मेंस कैसा है, हर एक चीज आपको मैं बताना है। आपको लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, एलजी ब्रांड कैसी है इटसेल्फ, सारी चीजें इस वीडियो के अंदर दोस्तों बताने वाला हूं। तो मुझे उम्मीद है कि आप इस वीडियो को देखेंगे और समझाने की कोशिश करेंगे कि ये एसी आखिर किस तरह से काम करता है, कैसा है, परफॉर्मेंस कैसा है, प्राइस वगैरह सब कुछ कैसी है। थोड़ी ही देर में लेट्स बिगिन। तो दोस्तों चलिए ये एसी को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले ये रिमोट मेरे हाथ में है एंड ये रिमोट के अंदर बहुत सारे फंक्शंस हैं, जैसे आप देख सकते हैं। ये फैन मोड, ठीक है, एनर्जी सेविंग, मॉनसून, कंफर्ट, देन स्टार्ट बटन, टेम्परेचर प्लस एंड माइनस, देन डिफरेंट मोड्स आर अवेलेबल। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हाइड्रा कूल, that is a future which can give you high speed cooling। अगर आपके यहाँ पे ज़्यादा गर्मी है और आप हाई स्पीड इंस्टेंट कूलिंग चाहते हैं तो ये बटन से आप कर सकते हैं। उसके बाद फैन है, देन स्विंग दोनों तरफ से, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल स्विंग, देन उसके बाद है टेम्परेचर, यू कैन सी द टेम्परेचर ऑफ द मोड। उसके बाद है स्लीप मोड, टाइमर ऑन एंड ऑफ बटन, देन यहाँ पे ये जो बटन है वो लाइट के लिए है एंड अगेन आपको टाइमर अगर ज़्यादा, ये जो बटन आप देख रहे हैं वो लाइट के लिए है एंड टाइमर को सेट करने के लिए भी ये बटन होता है। ये सेट बटन है और क्लियर बटन है एंड उसके बाद यहाँ पर फिर से एक टाइमर अप बटन है, ठीक है। तो दिस इज हाउ द LG रिमोट एक्चुअली वर्क्स। नाउ लेट अस टर्न ऑन द AC, लेट्स टर्न ऑन द AC, देयर यू गो। दोस्तों इस एसी की सबसे खास बात है कि ये एक्चुअल में एक डुअल इन्वर्टर एसी है। डुअल इन्वर्टर जनरली आपने इन्वर्टर एसीज देखे होंगे, लेकिन ये जो एसी है वो डुअल इन्वर्टर है। डुअल इन्वर्टर एसी का मतलब ये होता है कि जनरली एसीज के अंदर एक इन्वर्टर होता है जिससे आपका एसी टेम्परेचर कंट्रोल करता है। और एसी मतलब अगर एक नॉर्मल डिजायर्ड टेम्परेचर के ऊपर, जैसे यहाँ पे 26 टेम्परेचर है और जैसे 26 टेम्परेचर पे आ जाएगा एसी तो ऑटोमेटिक कंप्रेसर अपनी स्पीड कम कर देगा, ठीक है। लेकिन इस एसी के अंदर डुअल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी, इन्वर्टर्स जो है वो दो इन्वर्टर्स हैं इस एसी के अंदर, जिसकी मदद से एसी बहुत ही परफेक्टली काम करेगा। दोस्तों एक इन्वर्टर एसी है तो ऑपरेशन उसका जो होगा वो बहुत ही साइलेंट होगा और आपको कोई भी दिक्कत होने की ज़रूरत नहीं है। जैसे आप सुन रहे हैं कि बहुत ही माइनर माइल्ड आवाज़ आ रही है इस एसी के अंदर से, दैट मीन्स कि बहुत ही साइलेंट ऑपरेशन में काम करता है और उसकी जो कूलिंग है वो भी बहुत ही फर्स्ट क्लास है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट के अंदर आपका ये रूम कूल हो जाएगा। दोस्तों ये जो एसी है वो 2 टन एसी है, जिसकी मदद से आप अपने समवेयर 9x25 का मेरा जो शॉप है वो उसका एरिया है, तो 5 मिनट्स के अंदर पूरा रूम अच्छी तरह से कूल कर देता है दोस्तों। ये जो LG ने जो निकाला है वो डुअल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। अब डुअल इन्वर्टर का मतलब क्या होता है कि ये एकदम एडवांस टेक्नोलॉजी है जो पूरे इंडिया के अंदर कोई और ब्रांड प्रोवाइड नहीं कर रही है, सिर्फ और सिर्फ LG के अलावा। अच्छा, इन्वर्टर के अंदर जनरली आपने स्टार्स नहीं देखे, लेकिन ये जो एसी है वो 3 स्टार एसी है। आप देख सकते हैं अच्छी तरह से, ये जो एसी वो 3 स्टार एसी है, जिसकी मदद से आपको 3 स्टार इन्वर्टर कूलिंग मिलेगा। अब वो 5 स्टार का अभी मॉडल यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, अभी 3 स्टार का ही सिर्फ मॉडल अवेलेबल, लेकिन 3 स्टार के अंदर भी वो बहुत ही ज़्यादा एनर्जी इफिशिएंट काम करता है और बस परफेक्ट है, समझ लो, ऐसा समझो कि ये एसी एकदम परफेक्ट है आपके यूज़ के लिए। दोस्तों अगर आपको 1 टन, 1.5 टन या 2 टन एसीज चाहिए तो आप LG इन्वर्टर, डुअल इन्वर्टर एसी बिल्कुल कंसीडर कर सकते हैं, जो बहुत ही बढ़िया कूलिंग देता है, बहुत ही अच्छा एसी है दोस्तों। अच्छा, इसके साथ साथ ये तो इंडोर यूनिट हुआ इसका, अब हम आउटडोर यूनिट देख लेते हैं। जैसे आउटडोर यूनिट है वो भी बहुत ही काफ़ी साइलेंट ऑपरेशन में काम करता है। जैसे अभी यहाँ पे विंडो बंद है, अब मैं विंडो खोल दूंगा फिर भी आपको कम आवाज़ आएंगी। देखिए आप अच्छी तरह से देख सकते हैं, बहुत ही साइलेंटली आउटडोर यूनिट भी ऑपरेट करता है और बढ़िया है दोस्तों। ये LG अभी अपनी टेक्नोलॉजी को सारी की सारी अपग्रेड कर रही है
और LG इंडिया के अंदर पूरी एक ऐसी ब्रांड है जो अभी सिर्फ और सिर्फ इन्वर्टर AC ही प्रोड्यूस करती है। अब कोई कन्वेंशनल ACs LG के अंदर नहीं आती है, तो इसका मतलब ये है कि वो बहुत ही ज़्यादा आपको किफ़ायती और बहुत ही अच्छी क्वालिटी देंगे। दोस्तों LG ऐसी ब्रांड है पूरे इंडिया के अंदर जो सिर्फ और सिर्फ इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पे ही इस साल से काम कर रही हैं। अब वो कोई भी कन्वेंशनल ACs मैन्युफैक्चर नहीं कर रही हैं, तो मतलब उनका पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ हमारी जो कहते हैं इन्वर्टर ACs के ऊपर है, जिसकी मदद से आप एनर्जी भी सेव कर पाएं और अच्छी तरह से आप ACs को यूज़ कर पाएं दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, और इसके साथ साथ आपकी पावर की बचत, बिल की बचत भी हो सकती है। सो अगेन, अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं AC इंस्टॉल करवाने का, आप एक बार LG ACs को कंसीडर कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप अपने आप को अच्छी तरह से कूल रख पाएं और आप यानी समझें कि आप अच्छी तरह से रह पाएं, क्योंकि आज के टाइम के अंदर बहुत ही ज़्यादा गर्मी पड़ रही है हर एक सिटी के अंदर, और अनफॉर्चुनेटली हमें AC के बिना चलता ही नहीं है दोस्तों। तो ये LG का जो मॉडल है वो मैं डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको इसकी लिंक भेज दूंगा LG की ऑफिशियल वेबसाइट की, जिससे आप उसकी फीचर्स वगैरह चेक कर सकते हैं और आप इस AC को अच्छी तरह से देख सकते हैं। ठीक है, दूसरी चीज़, इस AC की प्राइसिंग समवेयर 54,000 रुपीज़ के आसपास पड़ेगी, लेकिन अगर आप शॉपकीपर से थोड़ी बार्गेनिंग वगैरह करेंगे तो यू कैन गेट दिस AC एट समवेयर 51 to 50,000 रुपीज़ ऑल्सो। नाउ इट इज़ अप टू यू हाउ डू यू बार्गेन एंड ऑल राइट। सो दोस्तों, अगर कंसिडर कर रहे हैं ज़रूर एक बार देखिएगा LG डुअल इन्वर्टर AC, जिसकी मदद से आप अपने आप को कूल रख पाएँ। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखकर आपको बहुत ज़्यादा कूलिंग मिली होगी और आप ही अगर इंस्टॉल AC करवाना चाहते हैं तो एक बार ये LG AC कंसीडर कर सकते हैं। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपको कुछ LG डुअल इन्वर्टर AC के बारे में इंफॉर्मेशन मिली होंगी। अगर ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।